दोस्तों रेलवे की तरफ से जब भी कोई अपडेट निकल कर आती है तो मैं कोशिश करता हूं कि वो अपडेट आपको सबसे पहले प्रोवाइड करा सकूं। दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि इस तरह की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो के ठीक नीचे एक लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको दबाइए और दबाने के बाद एक बेल का आइकॉन आएगा, आप उसको जरूर दबाइए जिससे कि जब भी हम कोई नया वीडियो डालेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा सबसे पहले। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए चलते हैं अपडेट की तरफ और जानते हैं पूरा डिटेल से। दोस्तों एक अपडेट लगाई गई है, अपडेट आज ही लगाई गई है 4 अप्रैल सुबह 5:36 पर। लिखा हुआ है लॉकडाउन 15 अप्रैल से चलेंगी अधिकांश ट्रेनें, रेलवे ने ड्राइवर, गार्ड और टीटीई को भेजा टाइम टेबल। दोस्तों अपडेट की माने तो रेलवे ने 21 दिन के लॉकडाउन के बाद आगामी 15 अप्रैल से अधिकांश यात्री ट्रेनें चलाने के लिए कमर कस ली है। इसके तहत शुक्रवार को रेल प्रशासन ने ड्राइवर, गार्ड, स्टेशन मैनेजर व अन्य कर्मचारियों को ट्रेन का टाइम टेबल भी भेज दिया है। रेलवे बोर्ड ने सभी 17 जोनल रेलवे से रद्द ट्रेन को चलाने के लिए तैयार रहने को कहा है। इसके तहत उत्तर रेलवे ने 244 ट्रेन का टाइम टेबल संबंधित रेल अधिकारी व कर्मचारियों को भेज दिया है। उत्तर रेलवे के पास 77 ट्रेन तैयार खड़े हैं। प्रशासन ने परिचालन से जुड़े ड्राइवर, सहायक ड्राइवर, गार्ड, टीटीई, स्टेशन मैनेजर आदि को आगामी 15 अप्रैल से ट्रेन चलाने के आदेश जारी कर दिए हैं। रेलवे बोर्ड के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि 80% से अधिक ट्रेनों को चलाने के आदेश दिए गए हैं। इनमें सभी राजधानी, शताब्दी, दुरंतो, सुपरफास्ट, मेल, एक्सप्रेस और पैसेंजर ट्रेन शामिल हैं। अधिकारी के मुताबिक कमोबेश सभी 17 जोनल रेलवे के महाप्रबंधकों ने अपने यहां से चलने वाली ट्रेन तैयार कर ली है। ये ट्रेन 14 अप्रैल रात 12 बजे के बाद पटरियों पर दौड़ने लगेगी। लंबी दूरी के अलावा जरूरत के अनुसार लोकल और पैसेंजर ट्रेन को भी चलाया जाएगा। अधिकारियों ने बताया कि 21 दिन के लॉकडाउन के बाद रेल प्रशासन ट्रेन चलाने के लिए मुस्तैद है। इसके लिए केंद्र सरकार से हरी झंडी का इंतजार है। उन्होंने बताया कि 13,524 ट्रेन में से 3,695 लंबी दूरी की मेल एक्सप्रेस ट्रेन है। केंद्र सरकार कोरोना के मद्देनजर यदि कम संख्या में ट्रेन चलाने के लिए कहेगी तो इसका पालन किया जाएगा। रेलवे स्टेशनों पर और ट्रेन में चढ़ते समय महामारी रोग अधिनियम का पालन किया जाएगा। इसमें यात्रियों की थर्मल स्क्रीनिंग से लेकर अन्य जरूरी उपाय शामिल होंगे। इसके अलावा 21 दिन के लॉकडाउन के बाद स्टेशनों पर उमड़ने वाली भारी भीड़ से निपटने के लिए पुख्ता इंतजाम किए जाएंगे। तो दोस्तों रेलवे से सफर करने वालों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ चुकी है। रेलवे क्लियर कर चुका है कि 14 अप्रैल से रात 12 बजे के बाद में यात्री ट्रेनें पटरियों पर दौड़ने लगेंगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर रेलवे ने क्लियर कर दिया है कि ट्रेन में थर्मल जांच जरूर कराई जाएगी। दोस्तों अब आप लोग कमेंट करके मुझे बताइए कि आप लोग कौन से ट्रेन से सफर करने वाले हैं। नीचे कमेंट बॉक्स में आके जरूर लिखेगा। वीडियो पसंद आया हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो के ठीक नीचे एक लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आप उसको दबाइए और दबाने के बाद एक बेल का आइकॉन आएगा, आप उसको ही दबाइए ताकि इस तरह का हर नया वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। और अपना ख्याल रखिएगा, फिर मुलाकात होगी। थैंक यू।